हेलो दोस्तों, कैसे हो आप। दोस्तों, आज वाली वीडियो में जो बनाने जा रहा हूँ वो इंडक्शन कुकर की है। और ये मैंने वीडियो इसलिए बनाई है कि ये हर एक के काम की है, क्योंकि अक्सर जो हमारे घरों में ये इंडक्शन कुकर रहता है उसका जो ऊपर वाला ग्लास है वो अलग हो जाता है, ऐसे जैसे इसका हो चुका है। ये देखें, ये इसका बेस है, बेस बिल्कुल ओके है। जो जहाँ पर इन्होंने गम लगाई थी ये इससे अलग हो चुकी है और आपका जो ग्लास है ये अलग हो चुका है। तो दोस्तों, आज हम ये ग्लास फिक्स करेंगे, तो आप वीडियो देखते रहिए। इसके लिए सबसे पहले आपने क्या करना है कि जो इसका है कि ये जो इस पर गंदगी जमी हुई है, जो कि चिकनाई रहती है जैसे तेल वगैरह, तो इसे आप अच्छी तरह से साफ कर लो। इसे आप अच्छी तरह से साफ कर लो। ग्लास पर ये पहले गम लग चुकी थी, इसे भी आप इसके लिए दोस्तों आपको एक किसी भी हार्डवेयर वाली दुकान से सिलिकॉन मिल जाएगी। ये देखें, ये लिखा है सिलिकॉन सीलेंट। ये 100 रुपए के करीब आपको एक ट्यूब मिल जाएगी। मेरे पास तो ये स्टैंड है, अगर आपके पास स्टैंड ना भी हो तो आप किसी भी पेज का स्क्रू ड्राइवर से आप इसे पीछे से दबाकर निकाल सकते हो। तो चलिए अब हम इसको लगाकर दिखाते हैं आपको। जहां जहां से हमने ये निकाली थी वहां आपने लगा देनी है। उसके बाद आपने ऐसे जहां पर ये सही आ जाए ऐसे इसको रख देना है। तकरीबन 1 घंटे के लिए इसे ऐसे ही छोड़ देना है। तो उसके बाद आपका जो ये ग्लास है ये फिक्स हो जाएगा।